हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल अरविंद फैजाबादी में। आशा करता हूँ आप लोग बिल्कुल स्वस्थ होंगे। और अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, एक बाइक है हमारे पास और जिसमें थोड़ी सी अबनॉर्मल साउंड है। तो अभी हमारे परमेश भाई उसको चेक कर रहे हैं और देखते हैं उसके अबनॉर्मल साउंड कहाँ से आ रही है। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि क्या चीज़ उसमें करने वाले हैं। तो शायद उसमें टाइमिंग चेन की आवाज़ है, कुछ ऐसी कुछ दिक्कत आ रही है। तो देखते हैं कि उसमें क्या कुछ होता है। और अभी बाइक यहाँ पर है, मैं दिखाना चाहता हूँ आपको। आप देख सकते हैं ये बाइक स्प्लेंडर प्लस बाइक है और अभी साइड से यहाँ पे खोला गया है। देखते हैं आगे क्या कुछ होता है। इसको एडजस्ट करेंगे, अगर मे भी होने वाला होगा तो, या तो चेंज करने वाले होंगे तो चेंज करेंगे। तो देखते हैं, बाकी वीडियो पे बने रहिए, चैनल को पूरा देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। अभी यहाँ पे साइड कवर खोल रहे हैं, बाकी वीडियो में आपको सारी चीज़ें मैं स्टेप बाय स्टेप दिखा रहा हूँ कैसे क्या करते हैं। आपके केवल नॉलेज पर्पज़ से ये सारी मैं वीडियो बना रहा हूँ कि जिससे कि आप लोगों को भी, जिन्होंने बाइक रख रखी है, टू व्हीलर रख रखा है, ये सारी चीज़ों का आइडिया मिल सके कि इन सारी चीज़ों में आखिर किस वजह से क्या दिक्कत हो सकती है। तो इस बाइक में बेसिकली थोड़ी सी अबनॉर्मल साउंड है, मतलब खन खन की आवाज़ है। जो स्मूथनेस होती है बाइक की, वैसा सूदिंग साउंड नहीं आ रहा था। तो वही उसी के लिए इस बाइक में अभी काम किया जा रहा है। गियर लीवर को पहले निकाला जाएगा और वो कवर, ये दोनों हटाया गया। यहाँ पे लगा दिया गया है मैग्नेट, क्लैंप लगा दिया गया है मैग्नेट को होल्ड करने के लिए। आप देख सकते हैं, मैंने पिछली वीडियो में आपको कुछ दूसरे टाइप का मैग्नेट कवर खोलने के लिए कुछ टूल्स दिखाया था, वो दूसरे टाइप का था। और इस वीडियो में कुछ ये दूसरे टाइप का है, क्योंकि इसमें मैग्नेट का डिज़ाइन कुछ अलग है, मैग्नेट कवर का डिज़ाइन कुछ अलग है। और जो नई बाइकें अब आ रही हैं उसके मैग्नेट कवर का डिज़ाइन अलग है। और अभी ये देख लीजिए, यहाँ पे पुलर लगा दिया है। अगर आप लोगों को ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो पसंद आती हैं तो चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, जिससे कि मुझे भी मोटिवेशन मिले और मैं भी और अच्छी वीडियो बना सकूं। कुछ इस तरह से अभी मैग्नेट को खोला जा रहा है, आप देख सकते हैं। और इसके अंदर कॉयल होगी, जो कि अभी मैं आपको दिखाऊंगा आगे। आप देख सकते हैं मैग्नेट निकाल दिया गया है और ये रही इसके कॉयल, जिससे कि हमारी हेडलाइट वगैरह जलती है, हमारी बैक लाइट जलती है। अभी यहाँ पर निकाल रहे हैं कॉयल की प्लेट, देख सकते हैं आप, कुछ इस तरह से निकालना पड़ता है। अब आप यहाँ देख सकते हैं, इसको खोल दिया गया है कॉइल प्लेट को, जिस पे ये कॉइल पूरी अटैच्ड रहती है। और यहाँ पे अभी टाइमिंग चेंज की जा रही है, कुछ इस तरह से अभी यहाँ पे टाइमिंग चेन अटैच्ड रहती है। अब आप देख सकते हैं, अभी यहाँ पे टाइमिंग चेन इस पॉकेट को खोला जा रहा है। अभी ये नीचे इसका टेंशनर खोल रहे हैं। अभी ये नीचे से देख लीजिए, जो ये इसका टेंशनर होता है टाइमिंग चेन का, कुछ इस तरह से होता है। और यहाँ पे ये इसकी स्प्रिंग रही, देख सकते हैं आप, जो कि टाइमिंग चेन को एडजस्ट करती रहती है अकॉर्डिंग टू लूजनेस। मतलब जैसे ये लूज होती रहती है वैसे वैसे ये सेल्फ एडजस्टमेंट करती रहती है। तो एक बार मैं सारी चीज़ें आपको फिगर आउट कर देता हूँ कि देख लीजिए अभी इसमें क्या क्या खोला गया है और क्या क्या चीज़ें निकली हैं। एक यहाँ पे देख लीजिए, ये टाइमिंग चेन निकली हुई है। और यहाँ पे ये है ब्लॉक रोलर है। और उसके बाद में मैग्नेट कवर, यहाँ पे टेंशनर और यहाँ पे स्प्रॉकेट, अगर आप देख पा रहे हो तो इतनी सारी चीज़ें निकली हुई हैं। और एक छोटा सा पिनियन टाइप का और कुछ निकला है, मे भी, शायद, मुझे भी नाम कंफर्म नहीं है, मैं आपको आगे पूछ के बताता हूँ वीडियो में। ये एक नई टाइमिंग चेन है और एक पुरानी टाइमिंग चेन है। तो आप लोग कमेंट में बताना कि इसमें नई कौन सी है, पुरानी कौन सी है, बट आपको तो आइडिया लग ही जाएगा। फिर भी मैं आपको एक बार और बता देता हूँ और दिखाते हैं कुछ आपको अंतर नई और पुरानी में, दोनों में कितना डिफरेंस है। आप यहाँ शायद आइडिया लगा पा रहे हो, देखिए जो पुरानी चेन है वो हमारी बड़ी हो चुकी है और जो नई चेन है अभी वो एकदम, मतलब उससे कम से कम मेरे ख्याल से 10 mm छोटी है। इस वीडियो में जो कहते हैं ना, बोलने वाली बात अलग होती है और दिखाने वाली बात अलग होती है, वो सारी चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अभी देखिए टाइमिंग चेन को इंस्टॉल करने के लिए किस तरह से थोड़ा जुगाड़ लगा के इंस्टॉल करना पड़ेगा, क्योंकि टाइमिंग चेन को हमें पास कराना है इसके पिस्टन ब्लॉक के बीच से। तो देखिए कुछ इस तरह से एक वायर डाल करके और उसको वहाँ पे निकाला गया, पहले आप देख पा रहे होंगे, क्योंकि अगर हाथ से तो ये जाएगा नहीं, क्योंकि ये क्या होगा, जहां इसका लिंक मुड़ा और चेन वहीं इकट्ठा हो जाएगी। तो इसलिए इसको वहां पे पहले चेन में फंसा लिया गया वायर को और उसके बाद में तार डाल करके पिस्टन ब्लॉक से बाहर निकाला गया। उसके बाद में अभी वहां पे इसकी स्प्रॉकेट लगेगी और बाकी सारे अटैचमेंट इसके लग जाएंगे यहाँ पे। अभी वहां पे चैन ब्लॉक डाल रहे हैं, देख लीजिए, कुछ प्लास्टिक पार्ट है वो, और जो कि वहां से कवर की साइड से अंदर डाला गया है वो, और वो अटैच्ड होता है। आप अगर यहाँ पे होल देख पा रहे हो तो यहाँ पे आगे वो टाइट हो जाएगा, सेंटर में रहेगा पिस्टन ब्लॉक के। अभी देखिए दोनों तरफ से उंगली डाल करके उसके होल को सेंटर ले करके और इसके बोल्ट को वहाँ पे टाइट किया जाएगा, जिससे कि वो सेंटर में फिक्स रहे, कहीं इधर उधर ना जाए।
देख सकते हैं वो हमें पैकिंग भी चेंज करनी पड़ेगी, क्योंकि वो पैकिंग हमारी कट चुकी है, जिसको गैस कट बोलते हैं। क्योंकि ऑब्वियस अगर एक बार खुल रहा है कुछ भी तो वो वेयर एंड टेयर होता ही है, क्योंकि इंजन इतना हो। एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, यहाँ पे जो ये मैग्नेट कवर है इसमें ओरिंग लगी हुई है, आप देख सकते हैं, ऑयल को रोकने के लिए। बाकी इसको पैक करने के टाइम में इसमें कुछ सोलवेंट वगैरह का यूज़ किया जाएगा, जिससे कि थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा ये पैक हो सके और ऑयल आने का चांस ना रहे। यहाँ पे देख सकते हैं शायद एनाबॉन्ड लगाया जा रहा है, जिससे कि ये पूरा अच्छे से सील हो जाए और जो भी हमारा इंजन ऑयल है वो बाहर की तरफ इधर मैग्नेट कवर पे या मैग्नेट पे ना आए। और ये बहुत नॉमिनल मात्रा में लगाया है इन्होंने, बहुत हैवी नहीं लगा रखा है कि जिससे कि पूरे में फैल जाए, बस केवल जस्ट ये जो ओरिंग है उसके ऊपर लगाया है इन्होंने, जिससे कि बस केवल एक तरह से ये कवर कर ले जो भी थोड़े बहुत कुछ अबनॉर्मलिटीज़ हों ओरिंग में, क्योंकि ओरिंग तो वही वाली है पुरानी ही, और इसमें पहले भी वही चीज़ लगी हुई थी, एनाबॉन्ड ही लगा था ओरिंग के साथ में। अभी आप देख सकते हैं कॉइल कवर को असेंबल करते हुए। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मैग्नेट कवर है, ये जो कॉइल कवर जिसको बोलते हैं, ये यहाँ पे लगा दी गई है। बाकी ये टाइट करने के लिए बचा हुआ है। अभी नीचे से अभी इसका टेंशनर लगाया जा रहा है, देख लीजिए, इसमें कोई भी जुगाड़बाजी नहीं है, जो स्टैंडर्ड है वही किया जा रहा है। आप देख सकते हैं टाइमिंग चेन को इंस्टॉल तो कर दिया गया है, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ टाइमिंग चेन को मिलाना होता है कि इंजन के साथ में उसको मिलाना कैसे है। और यहाँ पे देख सकते हैं एफ और टी का लेटर है, और उसके बीच में एक क्या कहते हैं लाइन है, और इंजन पे देख लीजिए एक यहाँ कट का निशान है, और वहाँ सामने इस प्रॉकेट पे आप देख पा रहे होंगे तो एक गोल बिंदी है, और यहाँ इस पे आप हेड पे देख सकते हैं एक कट का निशान है। तो इस तरह से कुछ इंजन की टाइमिंग मिलाई जाती है और उस हिसाब से सेट किया जाता है। पहले इसको यहाँ सेंटर पे लगा लिया जाता है और फिर टाइमिंग चेन को टाइट किया जाता है। अब इसकी यहाँ पे गैसकेट लगाएंगे और इसको क्लोज करेंगे। बाकी मैं आपको एक फाइनल रिव्यू दूंगा सारा काम होने के बाद में। यहाँ पे मैं एक चीज़ ये कहना चाह रहा हूँ, आप लोग ये मत कहना कि गाड़ी इतनी गंदी है, भाई बाइक वॉश नहीं है, और यहाँ पे चेन वगैरह ल्यूब रहती है, जिसकी वजह से मिट्टी वगैरह एड ऑन होती है, क्योंकि बाइकें गांव में चलती हैं, इसलिए क्या कहते हैं ये सारी चीजें एड ऑन हो जाती हैं भाई, और ये बाइक वॉश नहीं है। अभी यहाँ पे टाइमिंग चेन की असेंबली पूरी कर दी गई है, सब कुछ सेट हो गया, कवर लगाने के लिए बाकी रह गया, क्योंकि अभी जिनकी बाइक है उनको मतलब थोड़ी सी क्वेरी थी कि देख लीजिए चेन में कुछ ऐसा तो अब नॉर्मल नहीं है कि चेन वगैरह सही है, तो अभी चेन सेट चेक किया जा रहा है यहाँ पे, और अगर जरूरत होगी तो चेंज होगा, नहीं तो फिर उसको एडजस्ट करके छोड़ दिया जाएगा। ये देखिए अभी चेन कवर ओपन कर दी गई है। तो फाइनली अभी यहाँ पे चेक करने के बाद पता चला है कि टीथ्स इसके सारे माइनस हो चुके हैं, काफ़ी पतले हो चुके हैं इस पॉकेट के। तो अभी ये पूरा सेट चेंज होगा, क्योंकि एडजस्ट करने पे भी वो ज़्यादा दिन चलता नहीं है, उसमें आवाज़ आती रहती और दिक्कत करता रहता। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे परमेश भाई लेकर के आ गए हैं इस पॉकेट सेट अपना पूरा, और ये भी पूरा हीरो का जेन्युइन पार्ट है। और आपको मैं जैसे कि पहली भी वीडियो में यही मैंने बताया कि इनके पास मोस्टली आपको सारे जेन्युइन पार्ट मिलेंगे, कुछ भी ऐसा लोकल का पार्ट नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे इंस्टॉलेशन चालू हो चुकी है कुछ इस तरह से, आप देख सकते हैं। अब हमें इस पॉकेट इंस्टॉल करने के लिए पीछे का पहिया खोलना पड़ेगा, तो अभी पीछे का पहिया खोलने जा रहे हैं। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये नया देख सकते हैं, नया स्प्रॉकेट है, और यहाँ पे हीरो की ब्रांडिंग है, 406 नंबर कुछ इसमें लिखा हुआ है ऐसा, और यहाँ पे कुछ सीरियल नंबर वगैरह है। फाइनली अपनी स्प्रॉकेट इंस्टॉल हो गई है, देख लीजिए यहाँ पे स्प्रॉकेट इंस्टॉल कर दी गई है नई वाली, और अभी इसकी चेन डाल रहे हैं। उसके बाद में दिखाते हैं, असेंबली होने के बाद में मैं एक आपको रिव्यू दूंगा इस बाइक का कि क्या क्या काम हुआ है, जैसा कि मैं हर बाइक का रिव्यू देता हूँ एक क्लास में, और वैसे ही एक रिव्यू मैं आपको दूंगा छोटा सा। और उसके बाद में देख सकते हैं यहाँ पे नया चेन सेट इंस्टॉल हो गया है, और अभी इसकी असेंबली होगी पीछे वाले पहिए की, और ये सारा कवर किया जाएगा, सारा क्लोज किया जाएगा। फाइनली बाइक का सारा काम हो गया, अब ये हो रही है पैकअप, और उसके बाद में मैं इसका फाइनल रिव्यू आपको दिखाता हूँ आगे। का काम डन हो चुका है, और अभी ये बाइक जा रही है टेस्टिंग के लिए, और परमेश भाई लेके जा रहे हैं, पहले टेस्ट करेंगे, फिर इसको क्या कहते हैं हैंड ओवर करते हैं जिनकी बाइक है। फाइनली आप देख सकते हैं बाइक हो गई है कंप्लीट, इसकी टेस्टिंग भी हो गई है, हमारे परमेश भाई ने इसकी टेस्टिंग भी कर ली है। और इसमें बता देता हूँ, एक फाइनल रिव्यू दे देता हूँ। इसमें अपना टाइमिंग चेन का काम हुआ है जो कि नई डली है, और अपना चेन सेट नया डला है। बाकी गाड़ी में कोई ऐसी कुछ खास दिक्कत नहीं थी, गाड़ी एकदम परफेक्ट हो चुकी है। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो कृपया चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसे ही किसी दूसरे नेक्स्ट वीडियो में।